अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आसिम मुख्तार भाई। आज आपके लिए के आया हूँ गर्मियों की जान ज़बरदस्त किस्म का इंपोर्टेड विंडो एसी है 0.75, जिसे पौना टन कहा जाता है, लेकिन जेन्युइन नहीं है। ठीक है, ओरिजिनल बाहर का है ये, और गालिबन कंपनी वगैरह ये बता दूंगा। अभी ये बाहर का है, बाहर से वीडियो बन रही है। अभी अंदर के जो पार्ट्स वगैरह, जालियाँ वाली, कंडेंसर होता है इसका, कॉइल शॉइल सारा कुछ तस्वीरें एंड में वीडियो के लग जाएंगी। वीडियो एंड तक देखते रहें। अच्छा, ये 12 बाई 14 तक के कमरे के लिए बेहतरीन है। 8, 10, 12, 12, 10, 12, 12, 14 तक के लिए, क्योंकि ये बाहर का है, जेन्युइन गैस है, इंपोर्टेड। ये देखें 700 वाट तकरीबन ये कंज्यूम करता है, तो ये सोलर पे भी चल सकता है, कोई झटका वटका नहीं लेता है। और प्लग एंड प्ले 2 पिन प्लग होता है, यूँ लगा यूँ चालू। ठीक है, कोई आउटर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, स्टेबलाइजर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी सेवर है और कूलिंग बेपनाह है इसकी। ठीक है ना, ये चेक कर लें कंडीशन इसकी, साफ़ सुथरा फ्रेश पीस है ये बाहर का। ये देखें पीछे से कंडेंसर भी नज़र आ रहा है, और ये मीडिया बेहतरीन VIP मशहूर ज़माना कंपनी है, बाहर की है। ये देखें A1 A ग्रेड A+ ग्रेड का माल है ये, और तकरीबन 1 पीस ही अभी है मौजूद। ठीक है ना, तो ये आप जल्द से जल्द रब्ता करें पूरे पाकिस्तान में। अगर चाहिए तो कार्गोबिलिटी भी कर देंगे या पैक करवा के बिल्कुल हिफाजत से। अगर कराची में चाहिए तो मिल जाएगा, कोई विज़िट करना चाहे तो वो रब्ता कर सकता है। ठीक है ना, यहाँ पे बंदे को हम बता देंगे कि ये जिसके पास मौजूद है ये, तो आप रब्ता कर लीजिएगा हमसे। ठीक है जी, और रेट इसका डिस्क्रिप्शन और टाइटल में लिखा हुआ है। ऑल पाकिस्तान डिलीवरी भी अवेलेबल है, बहुत ज़्यादा सस्ती कीमत में प्रोवाइड की जा रहा है। ठीक है जी, क्योंकि अभी ये 50+ चल रहा है मार्केट में, यहाँ कराची की जैक्सन मार्केट जो है। ये देखें अलग से जाली खोल के भी दिखाई गई है। अब ये तस्वीरें कंडेंसर आ गया है इसका, बैक साइड वाला तमाम जालियाँ नीट एंड, ये आ गया फ्रंट का नीट एंड क्लीन है, और ये आगे वायर लगा हुआ है इसका टेम्परेचर सेंसर जो होता है। ठीक है, ये ऊपर से आ गई, और तमाम एंगल की पिक्चर्स वीडियो तमाम दे दी गई हैं। इसमें पौने टन का है, 700 वाट का है, ओरिजिनल जापानी ये लगा हुआ है। देखिए कंप्रेसर जेन्युइन गैस इसकी है। ठीक है जी, और चेक करके आपको देंगे, चेकिंग की वीडियो भी आपको मिल जाएगी, बिल्टी करनी है तो, और ऑनलाइन ट्रांसफ़र की भी सहूलत मौजूद है बैंक के थ्रू, ये चेक कर लें। ठीक है जी, ओरिजिनल बाहर का ऐसी है ये।